भाई फोल्डर का धमाका खोल मैन मार्केट में डीके मोबाइल शॉप वाले का ही चल रहा है। और भैया से खुद पूछते हैं कि कौन क्या कराने गया। भैया बता देना। फोल्डर कराने किया है। हाँ जी बढ़िया। और भैया आप क्या कराने गए? फोल्डर कराने गए। फोल्डर भैया आप फोल्डर भैया आप फोल्डर भैया आप फोल्डर पीछे भैया आप फोल्डर डलवाना है। भैया माइक नहीं पहुंच रहा पीछे। दो एक कस्टमर और है फोल्डर वाले। हकीकत में माइक नहीं पहुंचा, बाहर बैठे हुए हैं। दो कस्टमर बाहर और 8 फोन से ही आए हुए हैं। 3 से 4 कस्टमर बाहर गए हुए हैं मार्केट में कुछ काम करने के लिए। कम से कम 10 से 12 फोन आए फोल्डर चेंज करने के लिए। भाई बहुत अच्छा ऑफर निकाल रखा है। सभी गिफ्ट लेके जाओ ना भैया। भाई सभी गिफ्ट लेके जाएंगे और बहुत अच्छा ऑफर निकाल रखा है। भाई लेके जाओ भाई, सभी गिफ्ट लेके जाएंगे। तो भैया ले लीजिए, देखिए जो चीज मनपसंद नेकबैंड है वो ले लीजिए। और भी बहुत सारे आइटम है, ऐसी बात नहीं है। ये है डाटा केबल मोबाइल स्टैंड भरभर के ले जाएंगे भाई। आप भी आ जाओ, भरभर के ले जाएंगे। ठीक है मोबाइल शॉप बहुत अच्छे गिफ्ट दे रहे हैं भाई। सभी भाई को धन्यवाद। नमस्कार भाई।